दोस्तों, पाकिस्तान अल्लाह ताला का अता करदा वो खूबसूरत खिता है जो हर तरह की खसूसियात से मालामाल है। पाकिस्तान के हसीन मकामात ना सिर्फ दुनिया के बेहतरीन मकामात का मुकाबला करने की सलाहियत रखते हैं, बल्कि चंद मकामात ऐसे हैं जो पूरी दुनिया में नहीं हैं। पाकिस्तान के खूबसूरत मकामात सियाहों को अपनी तरफ खींचते हैं। पाकिस्तान की हसीन वादियाँ, खूबसूरत मनाजर, सरसब्ज़ व शादाब पहाड़ और बहते दरिया और यहाँ का सकाफती वर्सा अपने अंदर कई खूबियाँ और खूबसूरती लिए हुए है। हम यहाँ पाकिस्तान के चंद ऐसे खूबसूरत और पुरकशिश आबशारों का जिक्र करेंगे जिनसे बहुत कम लोग वाकिफ हैं। इस खूबसूरत आबशार को छम के नाम से जाना जाता है और ये आज़ाद कश्मीर में वाक़या है। छंगपुर खास नामी इस पुरकशिश आबशार का नज़ारा भी आज़ाद कश्मीर में ही मुमकिन है। ये आबशार गुलपुर के नाम से मशहूर है और आज़ाद कश्मीर के इलाके कोटली में वाक़या हैं। खदोमी आबशार का हसीन नज़ारा वादी सून में किया जा सकता है। ये बुलंदो बाला आबशार स्कर्दू में वाक़या है और इसे मंठूका के नाम से जाना जाता है। मूला आबशार बलोचिस्तान के इलाके खजदार में वाक़या है और ये भी एक दिलचस्प मकाम है। नीलवहन नामी खूबसूरत आबशार पंजाब के शहर चकवाल में वाक़या है। सज्जी कोट आबशार खैबर पख्तूनख्वा के इलाके हवेलिया में वाक़या है और ये एक बेहतरीन तफरीही मकाम है। ये हसीनो जमील आबशार शंगराई आबशार के नाम से जाना जाता है और ये आबशार स्वात में वाक़या है। ये आबशार कालाम और महूडंड झील के दरमियान में वाक़या है।